डोरेमोन प्लीज मेरी मदद करो। अरे मुझसे खुद नहीं हो रहा है। मैं इस सुई को अपनी नाक में घुसा के देखता हूँ, शायद हो जाना चाहिए। ये तो टूट गया। एक हरा मुर्गा फंसा, तेरा क्या होगा? अरे ये तो मुझे लग गई। इसे क्या हो गया अब? तोहफा कबूल करो, कबूल करो, कबूल करो। अब ये गरम सुई किसी के भी पिछवाड़े पे जा सकती है। अरे ये सुई तो कहीं और ही काम आ गई।